अगर आपके घर में छोटे बच्चे होंगे तो आप भी बच्चों को ज़रा सा खांसी जुकाम हो रहा होगा तो परेशान हो जाते होंगे। आपको समझ में नहीं आता होगा कि आप करें तो क्या करें, दवाएं खिलाएं या ना दवा खिलाएं। मैं एक बार फिर याद दिला दूं कि आप मुझे ऐसे अपना भरोसेमंद साथी नहीं कहते हैं। हम लगातार इस मामले को उठा रहे हैं डे 1 से, जब से खबर पहली बार हमारी नज़रों के सामने आई कि कफ सिरप कितने ज़्यादा खतरनाक हो गए हैं, खासकर उनके लिए जो बहुत छोटे बच्चे, जो नवजात बच्चे हैं। एडवाइजरी भी अब जारी की गई है, उसको रीइशू किया गया और कहा गया है कि 2 साल से छोटे बच्चों को कफ सिरप नहीं पिलाना चाहिए। और अगर आपके बच्चे भी छोटे हैं, अगर उनको खांसी जुकाम की शिकायत है तो आप भी सचेत रहिए, उनको कफ सिरप देने से बचिए। और ये जो कफ सिरप है, जो जानलेवा कफ सिरप बन गया है, इसको तो कतई मत दीजिए।